ये तो पक्की बात है, जिसने अल्लाह के घर की तामीर की, अल्लाह उसके लिए जन्नत में महल बनाता है। और ये लाजमी नहीं है कि कोई बहुत बड़ी जामे मस्जिद बनाई, बल्कि तितर के घोंसले के बराबर भी अगर किसी ने मस्जिद बनाई, तितर का घोंसला पूरी ईंट का भी नहीं होता, आधी ईंट का होता है। दूसरे लफ्जों में कहें, जिसने किसी मस्जिद की तामीर में आधी ईंट दी, अल्लाह उसका महल भी जन्नत में बनाता है।